मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सबसे पहले वीडियो वॉच करने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं सौंफ की चाय। जैसे कि आपको पता है फ्लू और कफ का सीज़न है, इसके लिए ये बहुत ही बेनिफिट होम रेमेडी है। और इसके अलावा जिन बच्चों या बड़ों की आईसाइट वीक है वो भी इसको ले सकते हैं दिन में एक दफ़ा। इसमें लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 1 टीस्पून भर के सौंफ, 3 लिए हैं मैंने सब्ज़ इलायचियाँ, 1 टुकड़ा लिया है मैंने सिनेमन का, 3 लिए हैं मैंने लौंग, ये मैंने हाफ़ लिया है। बादियान का फूल बड़ा था मैंने इसलिए हाफ़ कर लिया, छोटा है तो आप फुल भी ले सकते हैं। 1 लिया है मैंने बड़ी इलायची, 1 कप लेंगे हम पानी और 1 कप ही लेंगे दूध। ये 1 कप की रेसिपी है। अगर आपने 2 या 3 कप बनाना है तो आप कप के हिसाब से चीज़ें बढ़ा सकते हैं। मैंने सबसे पहले लिया है पैन मैंने ऐड किया है पानी और डालेंगे सारी चीज़ें और इतना पकाएंगे कि पानी जो है वो आधा रह जाए। बाकी लो टू मीडियम फ्लेम पे हम इसको पकाएंगे। इलायचियों का हम खोल के इसमें डालेंगे। देखिए जी पानी आधा रह चुका है पक के। हम इसमें ऐड करेंगे दूध। जिन लोगों को दूध ऐड नहीं करना, ऐसे कहवा वो पीना चाहते हैं तो वो दूध ऐड ना करें और कहवे के तौर पे ही इसको ले सकते हैं। मैंने इसमें दूध ऐड किया है क्योंकि मैं चाय बना रही हूँ सौंफ की। देखिए जी चाय हमारी रेडी हो चुकी है। 5 से 6 मिनट में ये चाय जो रेडी हो गई है हमारी, आधी रह गई है। कप में ऐड करेंगे हम इसको और इसमें शुगर या हनी जो आपको टेस्ट के हिसाब से सही लगी आप वो ऐड करें। मैं हनी ऐड करने लगी हूँ और इसका आपको गरम गरम लें और इसका जो स्टीम है उसका आप इनहेल करें। फ्लू में इसकी जो स्टीम है वो आपको बहुत सुकून देगी। आप इसको सुबह शाम लें। रात को जब लेने से पहले लेने के बाद आप पानी ना पिएं और सो जाएं। सुबह उठ के कप लें। 2 दिन में इंशाल्लाह आपको फ्लू का आराम आ जाएगा। और जिनकी आई साइड वीक है वो दिन में एक दफ़ा किसी भी टाइम ले सकते हैं। आप उसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत ही फ़ायदा होगा। नेक्स्ट रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।